राधे राधे गाइस। आज मैं बना रही हूँ फ्राई चावल, आलू मटर। जला दूँ थोड़ा, नीचे चिपक रहे हैं। और सोयाबीन की बड़ी भी डाल दी मैंने इसमें, टमाटर भी डाल दिए। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ पकौड़ियाँ। हम लोग तो पकौड़ी ही बोलते हैं गाइस, आप लोग क्या बोलते हैं कमेंट करके बताइए। देख लीजिए चावल रेडी हो चुके हैं खाने के लिए। राधे राधे गाइस।